السلام علیکم ناظرین، ڈاکٹر دانش پروگرام جواب چاہیے کے ساتھ حاضر ہے۔ ناظرین، وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب نے آج کے پی کے میں مہمند میں تقریر کی، اور انہوں نے تقریر کے دوران وہاں کے لوگوں سے تین چار بڑے اہم وعدے کر لیے ہیں۔ ان وعدوں میں ایک تو یہ ہے کہ جو بجلی اور گیس کا ریٹ ہے وہ کبھی اب نہیں بڑھائیں گے کسی بھی صورت میں، کچھ بھی ہو جائے۔ بہت اچھا بڑا وعدہ ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جو قبائلی علاقوں کے نوجوان ہیں اس کو اسکالرشپ بھی دیں گے اور قرضے بھی دیں گے۔ تو یہ تین چار بڑے اہم اعلانات کیے ہیں، لیکن اپوزیشن کا یہ خیال ہے کہ یہ 17-18 مہینے میں وزیر اعظم نے یا حکومت نے جتنے بھی وعدے کیے ہیں آج تک ان وعدوں کو پورا نہیں کیا، یہ وعدے بھی اسی طرح نظر ہو جائیں گے۔ یہ ایک پوائنٹ آف ویو ہے۔ اچھا، پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی جو قیادت ہے وہ اس بات کو بار بار دہرا رہی ہے، اور اب تو بہت زیادہ دہرا رہی ہے کہ موجودہ حکومت کی جو کارکردگی ہے اس سے ہر شعبے زندگی کے لوگ جو ہیں وہ مایوس ہو چکے ہیں۔ تو اب کتنے حد تک مایوس ہیں یہ بھی ہم بات کریں گے، اور کس وجہ سے مایوس ہیں۔ یہ اس ایشو کے ساتھ ساتھ یہ ایشو بھی بہت اہم ہو گیا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ علاج کے لیے ملک سے باہر گئے ہیں، اور ڈیفینیٹلی وہ ان رپورٹس کی بنیاد پہ گئے، ان کو اجازت ملی ہے، لیکن اب یہ سوال پیدا ہو رہا ہے کہ وہ واپس آئیں، کیونکہ ان کا یہ خیال ہے حکومت کا کہ ان کا کوئی باضابطہ علاج وہاں نہیں ہو رہا ہے تو ان کو واپس آ جانا چاہیے۔ لیکن اس سے بھی زیادہ اب جو سوال اٹھ رہا ہے وہ شہباز شریف کی جو لیڈر آف اپوزیشن ہے ان کی بازگشت بہت زیادہ حکومتی وزراء میں سنی جا رہی ہے کہ ان کا یہ خیال ہے کہ بھائی شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ جو ملک سے باہر گئے ہیں، لیڈر آف اپوزیشن ہیں، حالانکہ وہ ضمانت دینے والے ہیں نواز شریف کے ملک سے باہر جانے کی، وہ تو خود ملک سے باہر ہیں اور غائب ہیں۔ تو اس پر شاید پارلیمنٹ میں کوئی حکومت جو ہے نا کوئی احتجاج کرنے والی ہے یا کوئی معاملہ لانے والی ہے، اس پہ بھی ہم بات کریں گے۔ اور پھر ایک بات اور کہ بلاول بھٹو اس وقت مختلف جگہوں پر یہ کہتے ہوئے مل رہے ہیں کہ یہ حکومت 6 مہینے سے زیادہ نہیں چل سکتی، لیکن ایک اور بات بھی رکھتے ہیں کہ 6 مہینے سے زیادہ اگر یہ حکومت چلی تو ملک کو نا تلافی نقصان پہنچے گا۔ لیکن ایک بات اپنی جگہ یہ بھی ہے کہ کس طریقے سے یہ حکومت 6 مہینے سے ہٹے گی، کیونکہ اپوزیشن کے اندر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے اختلافات نظر آ رہے ہیں۔ تو ان ایشوز پہ بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ جو گیسٹ ہیں آئیے ان کا تعارف کرا دیتے ہیں۔ میرے ساتھ ہیں جناب شائستہ پرویز ملک صاحبہ، ایم این اے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کی۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ ہمارے ساتھ ہیں عالیہ حمزہ ملک صاحبہ، پارلیمانی سیکرٹری برائے تجارت، ٹیکسٹائل، صنعت، پیداوار اور بورڈ آف انویسٹمنٹ۔ بہت ساری پورٹ فولیو ہیں ماشاءاللہ آپ کے پاس۔ پاکستانی تحریک انصاف سے آپ کا تعلق ہے۔ اور اس کے بعد سردار دوست محمد کھوسا، سابق وزیر اعلیٰ پنجاب، پاکستان پیپلز پارٹی سے آپ کا تعلق ہے۔ میں آتا ہوں سب سے پہلے شائستہ پرویز ملک صاحبہ۔ شائستہ پرویز ملک صاحبہ، وزیر اعظم نے پھر ایک دفعہ فاٹا میں یعنی کے پی کے میں جو ہے وہ بڑے اہم اعلانات کر دیے ہیں۔ اب اپوزیشن جس میں پی ایم ایل این بھی شامل ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ ماضی میں جتنے بھی اعلانات کیے گئے ہیں 17 مہینے میں وہ کوئی بھی پورے نہیں ہوئے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت اہم بات جو اپوزیشن کہہ رہی ہے، خاص طور پہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این، وہ یہ کہتی ہے کہ جو موجودہ حکومت ہے وہ اس کی جو کارکردگی ہے اس کے سلسلے میں ہر شعبے زندگی کے لوگ اب مایوس ہو چکے ہیں اس حکومت سے۔ کیا کہیں گی آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ دیکھیں، مایوسی کی بات میں نہیں کہہ رہی، مایوسی کی بات آپ لوگوں جو سڑکوں پہ پھر رہے ہیں، جو دکاندار ہیں، جو مزدور طبقہ ہے، جو اب تو جو کہتے ہیں نا مڈل کلاس، ان میں سے بھی کسی سے بھی پوچھ لیں کہ کیا حالات ہیں اور وہ کتنے پر امید ہیں اپنے پرائم منسٹر سلیکٹ کی باتوں پہ، ان کو کتنا بھروسہ اب رہ گیا ہے۔ دیکھیں، جو باتیں انہوں نے کی، جو وعدے انہوں نے کیے، ڈاکٹر صاحب کسی ایک کی بات یہ بتا دیں، کسی ایک کی بات کہ یہ کر دیا۔ جب ان سے بات کرو، ابھی میری بہن ہیں، میری کولیگ ہیں، ابھی آپ ان سے پوچھیں گے نا
तो वो शुरू इसी करेंगी कि क्योंकि हमें पिछली हुकूमत ने ये दिया, ये किया, चोरी की, चकारी की, उसकी वजह से ये हुआ। वो ये नहीं बताएंगी कि उन्होंने इन दो सालों में क्या डिलीवर किया, उन्होंने इन दो सालों में क्या डेवलपमेंट की, क्या पॉलिसी दी, क्या हमें मतलब क्या रास्ता हमें दिखाया अपनी हुकूमत का कि इस पे ये चलकर इनको ये हासिल होगा। देखें कुछ भी तो नहीं है, कुछ भी। और आप मेरी बात सुने, दो महीने से तो हम भी चीख रहे हैं कि हमें आटे का जो बहरान आया, जो सब जिनकी वजह से आपने एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दी जबकि आपको मालूम था कि क्या होना है, किसकी जेब में वो पैसे गए, चीनी की रिपोर्ट कहाँ है, आप कुछ भी देख लें, जहां मुल्क में, मुल्क के अंदर या मुल्क के बाहर बात करते हैं तो कहते हैं कि माफिया है, कार्टेल है, मुझे पता है, मैं जेलों में बंद करूंगा। भाई अगर पता है तो बात तो आप ऐसे कर रहे थे जैसे आपको सब मालूम है, लेकिन अभी तक कोई रिपोर्ट, कोई लाख हम शोर मचाएं, मांगें असेंबली में, मांगें, ये नहीं देंगे। जब आप बात करेंगे ये कहेंगे कि क्योंकि इन्होंने चोरी की, क्योंकि ये चोर है। भाई अगर चोरी भी की तो बताओ किस चोर के खिलाफ तुमने क्या रखा, क्या बात तुमने फैसला किया, अपनी कारकर्दगी तो दिखाओ कि दो साल में क्या हुई। तो मायूसी, और देखें जो जो काम ये कर रहे हैं, जिन जिन चीज़ों पे हम, मैं आपको बता दूं डॉक्टर साहब के ख्वातीन की स्कॉलरशिप के प्रोग्राम जेवर तालीम के नाम से हमने 5 लाख स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप्स देते थे, हमने 5.5 लाख को ट्रेनिंग्स दी। ख्वातीन अभी हैं, ये बीच में मेल्स नहीं शामिल, ये स्किल डेवलपमेंट और पीवीटीसी के थ्रू, और 6.5 बिलियन की एंडाउमेंट फंड था जो स्टूडेंट्स पे लगाया। लैपटॉप्स, जो लैपटॉप्स हमने दिए तो उस वक्त बहुत इतराज़ था, आपको याद है कि बहुत इतराज़ हुआ करता था, लेकिन वही लैपटॉप्स फिर बटने शुरू हो गए। प्राइम मिनिस्टर की लोन स्कीम्स पे बहुत हमारे अंदर कीड़े थे, लेकिन वही स्कीम्स अब ये कर रहे हैं तो वो बिल्कुल सही हो गई। और आप मुझे ये बताएं कि इतने दो सालों में जो मुजफ्फरगढ़ का हॉस्पिटल, जो इफ्तिताह हुई हुई चीज़ें, चलते हुए प्रोजेक्ट्स को दोबारा दोबारा करते हैं क्योंकि अपने पास दिखाने को कुछ नहीं है। तो मेरी बहन, अभी आप बिल्कुल, मैं आपको कह रही हूँ आप उनको मौका दें, मेरी बहन शुरू ही इससे होंगी कि हम जब आए तो ये था, ये था, ये था, तमाम फिगर्स, तमाम वो जो चीज़ें थी वो सब झूठ थी। अब मुझे बताएं कि अब क्या अचीवमेंट्स हैं, ये एक कोई अचीवमेंट बता दें कि ये सर्कुलर डेट की बात करेंगी तो प्लीज़ डॉक्टर साहब मुझे पूछ के बताइएगा कि जब हम छोड़ के आए थे तो कितना था, आज सिर्फ दो साल में कितना है पर मंथ, ये कितना ले रहे हैं वो भी जरा पूछ दीजिएगा। तो ये सब बातें हैं, इनसे पूछ लीजिए, इनसे के शुरू चोर तो वजीर आजम तो खुद अपने वजरा पे, वजीर आजम, मैडम वजीर आजम शाइस्ता साहबा, अभी मैंने न्यूज कहीं सुनी भी थी, पढ़ी भी थी, किसी जगह पे भी मौजूद है कि वज़ीर आज़म तो ख़ुद अपने वज़रा से खुश नहीं है उनकी कारकर्दगी से, तो इसमें वज़ीर आज़म का क्या कसूर है बताइए। बात सुने डॉक्टर साहब एक सेकंड लूँगी, आप मुझे बताएं, खुश तो वो आमिर कियानी साहब से भी नहीं थे, खुश तो वो स्वाति साहब से भी नहीं थे, खुश तो वो फवाद चौधरी से भी नहीं थे, लेकिन एक जगह खुश नहीं होते उसको वहाँ से उठाते हैं, बावजूद चोरी के स्कैम्स जो भी आते हैं उसको उठा के कहीं और लगा देते हैं। तो और कभी वो कहते हैं कार्टेल है, माफिया है, कभी वो कहते हैं बद इंतज़ामी थी, मिसमैनेजमेंट थी। पहले उनको फैसला कर लेने दें कि मिसमैनेजमेंट थी कि कार्टेल है, माफिया है, कि कौन उनका जो वजीर है वो कारकर्दगी की वजह से उसको एक जगह से हटाते हैं दूसरी जगह लगा देते हैं। तो मतलब कन्फ्यूजन तो जितनी है, वज़रा एक दूसरे के इल्ज़ाम तराशियाँ करते हैं, असेंबलियों में कहते हैं कि नौकरियाँ बिक रही हैं, इनके अपने लोग इनके वज़रा पे इल्ज़ाम लगा रहे होते हैं। तो मुझे नहीं पता कि ये क्या क्या सिलसिला चल रहा है। बहरहाल शायद मेरी बहन कुछ रोशनी डाल सकें कि कितनी अचीवमेंट है इन दो सालों, जरूर है, जरूर, और आवाम कितने खुश हैं और रोशनी झोलियाँ उठा उठा के दुआएं दे रहे हैं इनको। चलिए मैं इस पे आ जाता हूँ, लेकिन एक जो आप सवाल उठाती है ना कि वज़ीर आज़म उस रिपोर्ट पे एक्शन लें, अगर उस रिपोर्ट पे, और वज़ीर आज़म ने ख़ुद भी कहा था कि हुकूमती माफिया भी इन्वॉल्व है, अगर वज़ीर आज़म उन हुकूमती माफिया पे एक्शन लेंगे
तो उन्हीं की हुकूमत डैमेज होगी ना, तो वज़ीर आज़म कैसे उनके खिलाफ एक्शन ले अगर हुकूमत के लोग जो हैं वो गलत काम कर रहे हैं, मिनिस्टर गलत काम कर रहे हैं, तो वज़ीर आज़म बेचारा क्या करे। मैं आता हूँ जनाब आलिया हमज़ा मलिक साहिबा की तरफ, मैं आपसे आगे बात करूंगा, मैं ज़रा आलिया हमज़ा उनको पूरा मौका देना चाहता हूं कि वो भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे सरदार दोस्त मोहम्मद खुसा की तरफ आने से पहले। एक तो आलिया साहिबा एक सवाल आ गया है कि आपने ये नहीं कहना है कि जी पिछली हुकूमतों की ख़राबियों की बुनियाद पर हम कुछ नहीं कर सके, वो आपसे अचीवमेंट पूछ रही है, तो आप अचीवमेंट बताइए। और दूसरा ये कि क्या वजूहत है कि PMLN पीपल्स पार्टी और दोनों मिलकर ये कह रहे हैं कि इस 17 महीने में आवाम के हर शोबे से, हर शोबा जो है कि लोग जो हैं वो मौजूदा हुकूमत से मायूस हो गए हैं। और एहसन इकबाल ने तो एक बड़ा जुमला कह दिया कि ये हुकूमत आवाम के लिए कोरोना वायरस है, क्या कहेंगी आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू डॉक्टर साहब। अच्छा लगता है कि जब हमसे हमारी अचीवमेंट्स पूछी जाती हैं, और अब मैं ये बता दूं कि अचीवमेंट्स इतनी ज़्यादा हैं कि अब इनको गिननी पड़ेंगी ये अचीवमेंट्स। मैं और फिगर्स पे बात करूंगी, आप पहले आ जाएं करंट अकाउंट डेफिसिट के ऊपर। 72% कम हो गया, एक्सपोर्ट 3.6% बढ़ गई, आपके रिमिटेंस 4% बढ़ गए, आपके रिजर्व्स जो दो हफ्ते के भी नहीं थे $5.3 बिलियन बढ़ गए। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो कहा जाता है ना कि पाकिस्तान में क्या आ रहा है, तो वो आपकी 65.7% इन्हांस हो गई, बढ़ गई। पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट $3 बिलियन बढ़ गई। आपका जो FBR में कहा गया था, इस पर मैं थोड़ी डिटेल में आपको कुछ बताना चाहती हूँ, पहले मैं बाकी चीज़ें ख़त्म कर लूँ। हमारा जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस था वो पाकिस्तान की रेटिंग 28 पॉइंट ऊपर चली गई। आपकी PSDP की अभी मुझसे पूछी गई थी कि हमने पिछले सालों की बनिस्बत 39%, यानी अगर पिछले साल का मैं कंपैरिजन आपको बता दूं उस केस के अंदर, तो हमारी जो पहले थी पिछले सालों में थी 23% थी हमारी 2018-19 के अंदर, और इस साल में 39%, यानी हमने 23% से 39% पर PSDP की यूटिलाइजेशन में, यानी पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट के अंदर हमारी 23% से 39% इन्हांस हुई है। मैं ये फिगर्स इसलिए बता रही हूँ क्योंकि मेरी रिस्पेक्टेबल जो कोलीग हैं उन्होंने ये पूछा है कि हमारी अचीवमेंट्स क्या हैं। फिर आप आ जाएं सीमेंट और यूरिया की, जो हमारी सेल्स थी 10% इंक्रीज किए, जिसमें 40% आपका एक्सपोर्ट हुआ है। आपका जितनी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग है, आप फार्मा को देख लें, आप अपने ऑटोमोबाइल्स को देख लें, आप बाकी चीज़ों को देख लें, इन सारे सेक्टर्स में हमारी जो ग्रोथ गई है वो पॉजिटिव गई है। आपका रुपया जिसे स्टेबल करने के लिए 24 अरब 22 अरब तक झोंका गया था विदाउट इवन स्पेंडिंग और एक पैनी भी खर्च किए, ये वो स्टेबल हो चुका है। आपकी इन्फ्लेशन 2% कम जा चुकी है। अब आ जाए मैं FBR की बात यहां पर करना चाहूंगी, क्योंकि कहा ये जाता है कि जी बार बार ये कहा गया कि लोग टैक्स नहीं देते, तो मैं ये बता दूं कि आपके जो फाइलर्स इंक्रीज किए हैं, जो नए फाइलर्स आए हैं इस अरसे के अंदर, मैं बात करी हूं जनवरी 2020 के अंदर 3.7 लाख आपके फाइलर्स आए हैं, और यानी ये पिछले अरसे से 45% इंक्रीज हुआ है। और अगर मैं टैक्स रेवेन्यू की कलेक्शन की बात करूं तो 17% आपकी बढ़ गई है। और आज का एक जो लेटेस्ट चीज आई है जो मैं वाकई बताना चाहती हूं, वो ये आई है कि इस हकूमत ने इतनी सारी जो हमारी इकोनॉमिक कंडीशंस, मैंने अगेन अभी कोई ऐसी बात नहीं की कि हमने इनहेरिट क्या किया था, हालांकि हमने जिस तरह का डिजास्टर इनहेरिट किया था उसके बावजूद ये सारी कामयाबियां आज PTI के, जिसे कह लेना कि हमारे हम क्लेम कर सकते हैं कि हम इतनी कामयाबी हमने ये 17 महीने में समेटी है। और उसके बावजूद जो मैं आज ये देखती हूँ कि एक्सपोर्टर्स को, सिर्फ डॉक्टर साहब एक सेकेंड मैं ये फिगर कंप्लीट कर लूं, फिर मैं उधर ही आ रही हूं। अच्छा बोले सर, मैं ये फिगर सिर्फ कंप्लीट कर लूं।
जी, जो लेटेस्ट एक चीज आई है कि हम इतने माशी मुश्किल हालात के बावजूद तकरीबन हमने अपने एक्सपोर्टर्स को फैसिलिटेट करने के लिए 27 बिलियन रिलीज किया है ये पिछले 3 महीनों के अंदर। और उसमें मैं आपको अगर ये बता दूं, मतलब हमने ना सिर्फ इकोनॉमी को रिवाइव किया है, अब उसके बाद हमने अगेन जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा था कि जो पिछला साल था हम इकोनॉमी को रिवाइव कर रहे थे, अब वाला जो साल आया है वो यही आया है कि हमने अवाम को रिलीफ देना है। अब हमने अपने एक्सपोर्टर्स को ये सारे जो पिछले मेस था, जो DLTL के उसमें जो उनके ड्रॉबैक्स, जो उनकी लिक्विडिटीज फंसी हुई थी, ये आकर इस हकूमत ने 27 बिलियन सिर्फ टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स के लिए रिलीज किया है और 1.4 बिलियन आपने दूसरे नॉन टेक्सटाइल्स के लिए रिलीज किए। ये वो चीजें हैं जो वाकई सिर्फ हमारी अचीवमेंट है सारे मेस के बाद। अब आ जाएं आप इन्फ्लेशन की तरफ। देखें, हमारे ये मुश्किल हालात थे, हमने उनको कंट्रोल किया और आज के जो हालात हैं, आपकी इन्फ्लेशन इस एक वीक के अंदर आपकी इन्फ्लेशन 2% कम हो चुकी है। आपके आटा, चीनी, दालें और इसके अलावा ये जो वेजिटेबल्स हैं, सबकी प्राइसेस कम हो चुकी हैं और ये आम आवाम के लिए 7 बिलियन की सब्सिडी दी गई है यूटिलिटी स्टोर के अंदर। और अच्छा, अगर ये कहें कि जी उनसे कौन लोग फायदा उठाते हैं, तो एक सवाल छोटा सा। अव्वल तो मैं एक तालिब इल्म हूँ फाइनेंस का, और जब भी कोई ऐसी फिगर्स आती है तो मेरे अंदर जो है ना वो बड़ी तेज़ी से सवालात करने के वो आ जाते हैं और बहुत कुछ है मेरे पास। लेकिन मैंने ये कोशिश की है कि मैं हुकूमत और अपोजिशन अगर कोई फिगर देती है और वो सही है या गलत है, मैं उसको ज़्यादा काउंटर नहीं करना चाहता। वो अपना फिगर देते हैं, सामने वाले उसको देखें, हालांकि मेरे पास बहुत कुछ है बोलने के लिए। लेकिन मैं सिर्फ एक चीज़ पूछना चाहूँगा और मैं आगे जाऊँगा आपसे, वो ये है कि आपने जो भी फिगर दी उसके हवाले से मेरे पास बहुत सारी सवालात भी हैं, लेकिन मैं उसके ऊपर नहीं जा रहा। लेकिन एक चीज़ ज़रूर पूछना चाहूँगा कि ऑयल प्राइजेज़ जो है ना, उस पर ज़रूर बताइएगा कि जी तकरीबन कोई 27% से ज़्यादा और मज़ीद और मिल गया है, तो उस पर ज़रा सा कमेंट्स कर दीजिए कि इसके ऊपर आपने आवाम को कितने परसेंट रिलीफ दिया है, ये ज़रा सा बता दें तो मैं आगे चलता हूँ, फिर दोस्त मोहम्मद साहब की तरफ जाता हूँ। सर, मैं दोनों चीज़ों के ऊपर आपको बता देती हूँ। एक चीज़ पहले मुझसे पूछी गई थी, मैं उसका भी जवाब दे दूं और ऑयल प्राइसेस का भी जवाब दे दूं। सिर्फ नए और पुराने पाकिस्तान में मैं एक चीज़ का कर दूंगी आपको, एक एक फिगर एप्पल टू एप्पल कंपैरिजन करके मैं अगले सवाल की तरफ चली जाऊंगी। आपको ये पता है कि जो पुराना पाकिस्तान था, यानी जो PMLN का पाकिस्तान था, उसमें हमारा सिर्फ जो टैक्स की शरह कितनी थी पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के ऊपर, 40%, और रिसेंटली हमारे उसमें इट्स 32%। यानी अगेन इतने सारे मुश्किल हालात के बावजूद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब और उनकी टीम अवाम को रिलीफ देने के लिए बैठी हुई है। जब ये कहते हैं हमें कहने का हक है, हमने एक मिस इनहेरिट किया है, हमें वो आवाम को बताने का हक हासिल है, लेकिन अब हमारे पास इतना कुछ है मार्केट करने के लिए, इतना सारा कुछ है कि हम ये बताना चाहते हैं कि ये सारी चीजें। इसमें मैं एक और चीज भी ऐड कर दूं, बार बार हमें ये कहा जाता है इंडस्ट्रियलाइजेशन स्टार्ट हो गई है। मैं ऑटोमोबाइल सेक्टर का आपको बताऊं, मैं बार बार कहती हूं 18 नए एंट्रेंट्स उसके अंदर आ रहे हैं, जिसमें से 5 से 6 ने अपनी प्रोडक्शन स्टार्ट कर दी है और वो आपको जून जुलाई के अंदर वो सारी आपकी गाड़ियां जो है वो मार्केट में आ जाएंगी। 1 बिलियन की वो इन्वेस्टमेंट है, आपकी हर चीज एक अच्छी डायरेक्शन में जा रही है। और एक और चीज सर, ये फिगर्स मेरे नहीं है, ठीक है, ठीक है, टाइम जरा मुझे दूसरों को भी देना, दूसरों को भी। आलिया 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 हमजा मलिक साहबा, बहुत शुक्रिया, क्योंकि दूसरों को भी टाइम देना है। मेरा सवाल था उस रिलीफ के हवाले से, बहरहाल बहुत सारे सवालात हैं, किसी स्टेज पे इंशाल्लाह बात करेंगे, लेकिन मैं मौका दे रहा हूँ, कल अवाम ये ना कहें कि डॉक्टर दानिश आपने फाइनेंस पे या कॉन्स्टिट्यूशन पे या दूसरी चीज़ों पे अपने मेहमानों की बात सुनी तो आपने उसके ऊपर काउंटर नहीं किया। मैं बहुत कुछ है काउंटर करने के लिए, लेकिन मेरी कोशिश है कि मैं अपने मेहमानों को रिस्पेक्ट दूं, उनका पॉइंट ऑफ व्यू ज़्यादा आप तक पहुंचाऊं। जी मैं आता हूं जनाब सरदार दोस्त मोहम्मद खोसा साहब की तरफ। सरदार दोस्त मोहम्मद खोसा साहब, आपने अचीवमेंट तो सुन ली, उन्होंने बताई है, उनके पॉइंट ऑफ व्यू से ये अचीवमेंट आपके सामने, मैं इस पर कोई कमेंट्स नहीं करना चाहता।
ये जो अचीवमेंट है मौजूदा हुकूमत की, अगर इसे सही मान लिया जाए तो फिर तो सर ये जो आपका बयान है बिलावल साहब का कि हर शोबे ज़िंदगी से लोग मायूस हैं, वो तो फिर गलत हो जाता है। क्या कहेंगे आप? डॉक्टर साहब मैं क्या कहूँ, आपकी खिदमत में अर्ज है कि मैं इतना पढ़ा लिखा तो हूँ नहीं, जितनी पढ़ी लिखी बातें यहाँ पे हो रही हैं DLTs और फिलाने ढिमकाने जो भी यहाँ पे फिगर्स काउंट किए जा रहे थे, मेरी बहन हैं, मेरे लिए काबिल एहतराम हैं जिन्होंने पहले बात की, मोहतरमा शाइस्ता साहिबा मेरी बड़ी बहन है, मैं उनकी कदर इज्जत करता हूँ। देखें जो बातें आपके चैनल्स पे बैठ के की जाती है हुकूमती साइड से, वो बातें मैं समझता हूँ वो नहीं होती जो कि ज़मीन पे हालात नज़र आते हैं उसके मुताबिकत नहीं रखती। गुजारिश ये है, इन्होंने कहा इंडस्ट्री जो है वो बहुत बेहतर हो गई है पहले से, फर्टिलाइजर सेक्टर जो है वो बहुत बेहतर हो गया है पहले से, फार्मा सेक्टर जो है वो बहुत बेहतर हो गया है पहले से, और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने कही। मैं आपको दावत देता हूँ, आप हमसे बेहतर समझते हैं, जानते हैं, आप शाइस्ता बीबी से भी, मोहतरमा जो जिनका आपने अभी जिक्र किया उनसे भी, मुझसे भी बहुत बेहतर समझते हैं आप हालात को। ज़रा बाहर जाके चेक तो करें और दिखाएं हुकूमत को कि हकायक क्या हैं। जो खाद की बोरी आज से साल पहले, डेढ़ साल पहले 1800, 1850, 1850 पे मिला करती थी, आज वो 2400-2500 पे मिल रही है। जो खाद की बोरी DAP की बोरी पहले 2400-2500 पे मिला करती थी, आज 3200-3300 पे मिल रही है। मकसद एग्रीकल्चर सेक्टर कहें तो वो तबाह है। इनपुट्स जो हैं, मैं खाली एक एग्रीकल्चर सेक्टर के, क्योंकि इन्होंने फर्टिलाइजर के हवाले से बात की कि एक्सपोर्ट्स में बड़ी उसके हवाले से बेहतरी आई है, जो आपके मुल्क के हालात हैं ज़रा पहले उसके ऊपर आप तवज्जो दे लें और उसके ऊपर बात कर लें। आपकी गंदम और महीने डेढ़ महीने तक पंजाब की, खासकर सिंध की उससे पहले और पंजाब की उसके बाद आने वाली है, और जो मुकर्रा रेट है वो ज़रा मोहतरमा से पूछ लें कि क्या है, और उसके मुताबिकत से जो इनपुट्स हैं जो काश्तकार को डालने पड़ते हैं उस फसल को उठाने के लिए, उनके पिछले सालों से लेकर और आज तक के हालात क्या हैं ज़रा ये भी बता दें। जहां तक इन्होंने बात की फार्मा की, तो जो अद्वियात आज से 6 महीने पहले मार्केट के अंदर कुछ कीमत पे मिला करती थी, एग्जैक्ट फिगर्स कहेंगे तो मैं एग्जैक्ट फिगर्स भी लेके आपके सामने आ जाऊंगा, जो लाइफ सेविंग ड्रग्स होती हैं उनके हवाले से, उनकी आज क्या सूरत हाल है वो भी आपको पता लग जाएगा। एज फार एज द ऑटोमोटिव इंडस्ट्री इज कंसर्न्ड, बिलीव मी मैं आपको कह रहा हूं, उनकी प्रोडक्शन आप देख लें, हमारे पास यहां पे 3 मेजर यूनिट्स हैं, टोयोटा का, होंडा का और सुजुकी का, उनकी प्रोडक्शन आप देख लें कि पिछले साल डेढ़ साल के अंदर उसमें राइज आया है या उसमें डिक्लाइन आया है, नए तो जो आ रहे हैं आएंगे, जाहिर बात है उनको उस वक्त के हवाले से एक लुक्रेटिव मार्केट लग रही थी। और ये प्लांट्स जो हैं ये कोई ऐसे नहीं है कि हफ्ते महीने के अंदर खड़े हो जाते हैं, इनके ऊपर सालों लगते हैं, हुकूमत के साथ उनके ऊपर मामला तय करते हैं और फिर उनकी इंस्टॉलेशन और उनके प्रोडक्शन के ऊपर सालों लगते हैं, तो ये आजकल के प्रोजेक्ट्स नहीं है जो लग रहे हैं, ये कई अरसे से गवर्नमेंट के साथ इसके ऊपर नेगोशिएशन हो रही थी और अब वो जाके अपनी प्रोडक्शन की तरफ जाने लग रहे हैं। लेकिन इंक्रीज आई है प्रोडक्शन के अंदर या डिक्रीज आई है? और जहां तक बात है रोजमर्रा की जिंदगी के आम इंसान की, मैं पार्लियामेंटेरियंस की बात नहीं कर रहा, मैं और शोभा है जिंदगी जिनमें लोगों को फर्क नहीं पड़ता कि दाल की कीमत क्या है, प्याज की कीमत क्या है, आलू की कीमत क्या है, इन चीज़ों से उनको फर्क नहीं पड़ता क्योंकि उनको कभी लेने नहीं पड़ती ये चीज़ें, खुद जाके बाजार में वो लेते नहीं हैं, उनका स्टाफ होता है जो जाके उनकी ज़रूरत के मुताबिक चीज़ें ले आता है और वो उनके दस्तरखान के ऊपर सज जाती हैं। ये उससे पूछिए जिस शख्स को रोज़ मेहनत करके दिहाड़ी कमा के रात को अपने बच्चों का पेट पालने के लिए, अपने घर का गुजारा करने के लिए बाजार जाके और चीजें खरीदनी पड़ती हैं। जरा आप उससे ना मुझसे पूछिए ना इनसे पूछिए, आप उनसे पूछिए कि हालात बेहतर हुए हैं या हालात अबतर हुए हैं। ग्लोबल मीडिया जो है वो इस चीज को पीट रहा है कि जो 74 रुपए डॉलर फी बैरल तेल था वो कम होके गालिबन 35 डॉलर फी बैरल पे आ गया है, तो उससे तो क्योंकि फ्यूल के साथ हर चीज इंटरकनेक्टेड है, हकूमती सतह के ऊपर हर चीज इंटरकनेक्टेड है। जो फ्यूल की प्राइसेस बढ़ती हैं, यहां हुकूमत ऐलान करती है कि जी आपकी बिजली के नर्ख बढ़ रहे हैं, आपके गैस के नर्ख बढ़ रहे हैं, आपके इस चीज के नर्ख बढ़ रहे हैं, आपके उस चीज के नर्ख बढ़ रहे हैं, अगर दुनिया में कम हो रही है कीमत तो फिर यहां पर भी रिलीफ आना चाहिए। मेरे ख्याल में अभी तक हमने तो रिलीफ के हवाले से कोई बात नहीं सुनी कि हुकूमत की तरफ से कोई बिजली के नर्खों में कोई रिलीफ आ रहा हो। और अफसोस की बात यह है डॉक्टर साहब, मैं तो ये क्योंकि इनका ताल्लुक हुकूमत से, मेरे लिए इंतहाई काबिल एहतराम है मोहतरमा,
मैं इनके हवाले से हुकूमत से पूछना चाहूंगा कि एक आम आदमी का तकरीबन 13-13 हजार का बिल, अगले रोज मेरे पास एक शख्स एक बिल लेके आया हुआ था कि जनाब ये आप देखें कि मेरा 13-13 हजार का बिल आया हुआ है, उसके ऊपर 5,500 मुझे टैक्स लगाए हुए, वो 5,500 टैक्स किस मद में, किस किस चीज पर टैक्स लगा रहे हैं। इसी तरह से गैस की आप देख लें, इसी तरह से फ्यूल का आप देख लें। मकसद है अचीवमेंट्स की बात करना, वैसी फर्जी बात कर देना अचीवमेंट्स के हवाले से कि जी ये हो रहा है वो हो रहा है फिलहाल हो रहा है ढिमकान हो रहा है, वो तो बहुत बेहतर है, ठीक उस चीज को तो सारे सुन लेंगे, लेकिन उन उन अचीवमेंट्स के हवाले से अवाम तक रिलीफ पहुंच रहा है या नहीं, अवाम रिलीफ महसूस कर रहे हैं या नहीं, क्या वो हो रहा है या नहीं, ये जवाब दें। हेल्थ सेक्टर आप देख लें, ठीक है, मैं एजुकेशन सेक्टर आप देख लें, छह साल के डॉक्टर साहब दावे अभी उनका पॉइंट ऑफ व्यू होने के हवाले से 4-4.5 साल के दावे, गुजारिश मेरी सुन लें, अपोजिशन में जब खान साहब थे हमारे लिए काबिल एहतराम है, इस वक्त वजीर आजम पाकिस्तान है उस लिहाज से हमारे लिए काबिल एहतराम है, 4-4.5 साल उन्होंने गवर्नमेंट के खिलाफ जो है एहतजाज किया और उस वक्त के उनके जो दावे थे वो जबान ज़दे आम थे लोगों के, क्योंकि वो लोगों के मसाइल के दावे थे कि हम इनको जब हुकूमत में आएंगे तो हम इन मसाइल को हल करेंगे। गैस के बिल्स और बिजली के बिल्स जो है उस स्टेज पे महंगाई की वजह से जलाए गए थे, तब के नर्स निकाल लें बिजली के रेट्स के और गैस के रेट्स के, आज के नर्स निकाल लें बिजली के और गैस के रेट्स के, तो उस वक्त जो बिल्स जलाए जा रहे थे क्या आज नहीं जलाने चाहिए, क्या आज वही एहतजाज जो है वो लोगों को नहीं करना चाहिए, और क्या हुकूमत को इस चीज का एहसास नहीं होना चाहिए कि वो किस तरफ लोगों को और इस मुल्क को लेके जा रहे हैं। सो यू सी असेंबलीज में बैठ के एक आपको फाइनेंस डिविजन जो है आपको आके ब्रीफिंग दे देता है कि जी ये हमारे पर्टिकुलर्स हैं, जिसको आप ही के अराकीन असेंबली जो है वो बाद में बैठ के क्रिटिसाइज करते हैं और उससे इख्तलाफ करते हैं कि नहीं जी ये नहीं, और फिर मीडिया जो है जिस तरह से उसको एक्सपोज करता है, एंड देन मकसद है आपके चेयरमैन FBR जो हैं, आपके स्टेट बैंक के गवर्नर जो हैं, उनके मुख्तलिफ मकाम के ऊपर बयान जो आते हैं उनमें और हकूमती बयान के अंदर मुझे कहीं कोई वो जो सेम्बलेंस है वो नजर नहीं आती, तजाद नजर आता है, वो कुछ और बात करते हैं ये कोई और बात करते हैं, तो अजीब सा एक तमाशा लगा हुआ है इस मुल्क के अंदर। आई डोंट नो कि चले ये एक बात पूछ लूं सर आपसे भी, सर एक बात आपसे पूछता हूँ ब्रेक पे जाना है ये आलू टमाटर गो ये जो आलू टमाटर और प्याज व्याज है इसको कभी आपने खरीदा है सर खुद बराह रास्त या नहीं खरीदा है? सर अल्हम्दुलिल्लाह हर महीने के पहले हफ्ते जो है अपने घर की ग्रोसरीज मैं खुद करता हूं, इसलिए मुझे अंदाजा है कि पिछले महीने मुझे उन्हीं प्रोडक्ट्स के लिए क्या भरना पड़ा था और इस महीने मुझे उन्हीं प्रोडक्ट्स के लिए क्या भरना पड़ा है। ठीक है सर, इसका मतलब यह है कि इसका मतलब है आपको पता था। मैं एक छोटे से ब्रेक पे जाऊंगा फिर ब्रेक के बाद वापस आता हूँ और मेरे पास दूसरे इश्यूज हैं क्योंकि टाइम बहुत लिमिटेड होता है, हर ने अपना पॉइंट देने तो होता है, मैं कुछ कोशिश ज़्यादा कर रहा हूँ कि सबका पॉइंट अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू जाए और एंकर जो है वो थोड़ा सा अवॉइड करे, कोशिश करे कि वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू को ज़रा रोक के रखे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है नाज़रीन कि हमारे पास फिगर्स नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि हम इन चीज़ों से अवेयर नहीं हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि हमारे पास जो है ना फैक्ट्स एंड पोजिशन नहीं है। एक छोटा सा ब्रेक फिर वापस आते हैं। वेलकम बैक। नाज़रीन आपको याद होगा मैंने पिछले प्रोग्रामों में, ज़ाहिर है माशी बड़े एक्सपर्ट आते हैं, मैंने हुकूमती एक्सपर्ट्स को भी बैठाए हैं, रज़ाक दाऊद भी बैठे हैं, अरशद और असद उमर साहब भी बैठे हैं, अशफाक साहब, बड़े बड़े लोग बैठे हैं। तो मैंने पिछले दिनों एक बात कही थी, मैंने कहा था ये डॉलर जो है जो रुका हुआ है उसकी तीन वजूहात मैंने बताए थे और एक वजूहात जो तीन वजूहात में से एक वजह थी वो हॉट मनी का था। तो जो एक इत्तला है वो ये है कि तकरीबन कोई 750 जो मौजूदा हालात की बुनियाद पर 750 मिलियंस डॉलर हॉट मनी जो है वो पाकिस्तान से बाहर गई है
और आपने देखा कि डॉलर 153 से 157.5 हो गया है, और अगर ये हॉट मनी मज़ीद चली गई किसी भी बुनियाद पर तो और बहुत कुछ हुआ। एक तरीके से मैंने इंटरनेशनल रिसेसेशन के हवाले से बताया था, कसाद बाजारी के हवाले से, कि 2006 में भी एक दफ़ा ये हुआ था और आया हुआ है, तो इसका एक फ़ायदा। और दूसरा, बाइंग कैपेसिटी जो लोगों की थी, वो चल 100 रुपये की ख़रीद थी, आज 50 है, जिस दिन बढ़ जाएगी उस दिन फिर डॉलर वो हो जाएगा 13.25 प्लस 2 जो काइबोर रेट होता है उसका 15% से हम दे रहे हैं उन लोगों को जिन्होंने यहाँ पे तीन चार पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जो मैंने पिछले दिनों देखा, पूरी दुनिया में इंटरेस्ट रेट जो है वो 4.5 से ज़्यादा नहीं है, तो कहीं तो 1% है, पाकिस्तान में 13.25, ओह माय गॉड। तो ये भी बड़े फैक्टर्स हैं, मैं इस पर बात नहीं करना चाहता। मैं दूसरे इशूज़ की तरफ आया हूँ, और वो इशू ये है शाइस्ता परवेज़ मलिक साहिबा, कि मुझे ये बताइए कि हुकूमत ये सवाल उठा रही है और लोगों का ख्याल है कि ये सवाल बनता है कि ये बताएं कि मियां नवाज शरीफ साहब मुल्क से बाहर गए, ठीक है इलाज के लिए गए, शहबाज शरीफ क्यों गए हैं? और दूसरी बात, उनका ये कहना है कि अगर शहबाज शरीफ गए थे तो वो खुद ज़मानती थे नवाज शरीफ के, लेकिन वो खुद मुल्क से बाहर हैं, और हुकूमत का ये कहना है कि वो लीडर ऑफ अपोजिशन हैं, पार्लियामेंट से गायब हैं, तो कल वो सोच रहे हैं कि पार्लियामेंट में इस मसले को लेके आए, तो आप इसको कैसे डिफेंड करेंगी? देखें डॉक्टर साहब, आपको ये समझना होगा कि मियां नवाज शरीफ की हालत जो है और उनकी जो बीमारियों का इशू है वो काफ़ी सीरियस है, और उनकी हार्ट का एक सर्जरी होनी है। अब वो हार्ट की सर्जरी पॉसिबल है, दे आर ट्राइंग टू मेंटेन, उनका वही प्लेटलेट्स का भी चक्कर है, उनके किडनीज़ का भी इशू है, और उनके मल्टीपल प्रॉब्लम्स हैं जिसकी वजह से वो प्रोसीजर नहीं हो रहा। देखें, मैं सिर्फ एक बात कहना चाहती हूँ कि सियासत से ज़्यादा कुछ रिश्ते भी होते हैं, और वो रिश्ता ये है कि एक जो वो सिर्फ पार्टी के कायद ही नहीं है, वो उनके बाप बराबर हैं, उनके बड़े भाई होने के नाते उनके बाप की जगह रखते हैं। और आपको पता है कि जब उनका पिछली दफ़ा भी हार्ट का हुआ था तो वो रप्चर हो गई थी और वो एक दिन वेंटिलेटर पे रहे थे, और उनके हार्ट में कोई 7-8 स्टंट्स पड़ चुके हैं, उनके लिम्फ नोड्स एनलार्ज्ड आ रहे हैं, उन मल्टीपल प्रॉब्लम्स हैं। तो अगर वो वहाँ रुकना चाहते हैं सिर्फ इसलिए कि वो जो प्रोसीजर, जब उनकी चीज़ें अंडर कंट्रोल आ जाएंगी तो उनका हार्ट का वो हो जाएगा। और देखें, यहाँ पे इमरान खान साहब ने अपने डॉक्टर्स के साथ की रिपोर्ट्स ली थी, उनको अलहदा बुला के भी, और अब भी जो एक डॉक्टर हैं उनको बाकायदा जो कहते हैं ना कि उठवाया गया और उनको ला के उनसे इन्वेस्टिगेट किया गया कि वो कितने एक सीरियस हैं, और उनकी अपनी हेल्थ मिनिस्टर ने वो सारी रिपोर्ट्स दी। तो उसमें अगर अब वो डाउट कर रहे हैं तो दैट मीन्स वो अपने ही लोगों में नो कॉन्फिडेंस कर रहे हैं कि उनको यकीन नहीं है। अब वहाँ के जो डॉक्टर्स हैं, देखें वो यहाँ के डॉक्टर्स की तो ना रिपोर्ट मान, जब आप जाते हैं तो वो अपने टेस्ट करते हैं और अपनी रिपोर्ट्स बनाते हैं, और अब जब वो हार्ट, मतलब वो एक शख्स क्लियरेंस देगा तो वो शहबाज शरीफ क्यों नहीं आ रहे हैं इसमें, ना कोई सियासत की बात है, बेटे भी तो हैं, देखिए शहबाज शरीफ देखें हर रिश्ते का एक अपना होता है, आप ये नहीं गेज कर सकते कि वो बेटा है या वो भाई है या वो उसका क्या ताल्लुक है, हर रिश्ता अपने रिश्ते के हिसाब से होता है। और वो अगर आप उस खानदान को जानते हैं ना और उनकी वैल्यूज़ को पहचानते हैं तो वहाँ, मैं अगर आपको कहूँ कि ऊपर अल्लाह है ना और अल्लाह के बाद वो नीचे अपने बड़े भाई को या अपने वालिद की जगह समझते हैं तो इसमें कोई मुगालता नहीं होगा। वो रुके हुए हैं कि डॉक्टर्स उनको आज नहीं तो कल जब भी क्लियर करते हैं वो उसके बाद आएंगे। देखें वो क्यों नहीं आएंगे, मुझे आप कोई एक रीज़न डॉक्टर साहब कोई एक बता दे कि वो क्यों नहीं आएंगे। वो यहाँ आएंगे, उनकी मतलब सबसे ज़्यादा देखें उनका पूरी सियासत जो उन्होंने सारी उम्र अपनी दी है सियासत को, वो यहाँ पे ही है और ये मुल्क उनका है, वो इस मुल्क में ही आना है। लेकिन अगर वो को टाइम मांग रहे हैं तो
15 दिन और या 20 दिन और से मेरी बात सुने कोई फर्क पड़ता है, जबकि ऑपोजिशन यहाँ उनकी जगह नुमाइंदगी हो रही है, हम मुसलसल उनके साथ राबते में हैं और पूरा हो रहा है काम, तो फिर मुझे नहीं समझ आती कि अगर हम इस एक इशू पे अगर हो जाएं, देखें इन्होंने तो सियासत करनी है, ये तो एक सर्कस मुसलसल लगाई रखते हैं और लोगों को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाते हैं, लेकिन हमने तो अपनी जो वैल्यूज़ हैं और हमारे जो तरीक़ाकार है उसमें अगर 10-15 दिन इधर उधर हो जाएं डॉक्टर साहब, तो उसमें मेरा ख्याल है कोई हर्ज नहीं है। ये तो वो लोग हैं जिन्होंने कुलसूम नवाज की बीमारी पे भी बड़ी सियासत की थी और उनको किसी सूरत मानने को तैयार नहीं थे, कभी हॉस्पिटल में कोई घुस रहा था, कभी कुछ हो रहा था, तो मेरा ख्याल है अगर बीमारी को हम सियासत से अलग रख लें तो बेहतर है। थोड़े दिन की बात है ना, हफ्ता 10 दिन 15 दिन आना ही है, इंशाल्लाह आएंगे और जरूर आएंगे। ठीक है, तो ठीक है, मुझे ठीक नहीं, है। मेरा नहीं ख्याल। आलिया हमजा मलिक साहबा, मैं करनी चाहिए आलिया हमजा मलिक साहबा, ये शहबाज शरीफ साहब गए हैं, हुकूमत के बहुत सारे वुजरा इस बात पे उनके बयानात मौजूद हैं और बड़े सख्त बयानात हैं, और जिस तरह मोहतरमा शाइस्ता परवेज़ मलिक साहिबा ने कहा कि जी उनकी जो ताल्लुक़ है वो अल्लाह के बाद बड़े भाई से बड़ी मोहब्बत करते हैं, दैट्स वाई वो उनकी बीमारी की वजह से रुके हुए हैं, तो क्या वजूहत है हुकूमत रिलीफ देने को तैयार नहीं है शहबाज शरीफ को, वो कहती हैं कि जी वो गायब हैं, उन्हें आना चाहिए, पार्लियामेंट है, हिज़्ब इख्तलाफ हैं, अब तो पार्लियामेंट में भी आप ये मसला उठा रहे हैं, क्या कहेंगी? डॉक्टर साहब मुझे थोड़ा सा टाइम चाहिए इसलिए होगा कि मैं दो बातों का जवाब देना चाहती हूँ। एक तो मुझे जो पहले हमारे भाई हैं पीपल्स पार्टी से, उन्होंने कुछ सवालात उठाए थे मेरी गवर्नमेंट के ऊपर और हमारी कुछ चीज़ों के ऊपर। एक्चुअली जो मेरी ऑनरेबल कोलीग हैं और बड़ा रिस्पेक्टेबल जो शाइस्ता परवेज़ आपा हैं, उन्होंने जो एक बात की थी, उन्होंने हमसे अचीवमेंट्स पूछी थी, इसलिए मैंने अचीवमेंट्स की ही डिटेल बताई थी। अब आ जाए रिलीफ की तरफ। पहली बात अच्छा, इन्होंने कही कि जी हमने कोई रिलीफ नहीं दिया, और फर्टिलाइजर्स की, जी मैं वो भी फर्टिलाइजर्स की इन्होंने बात की थी, तो मैं फर्टिलाइजर्स में इनको ये बता दूं कि पहली गवर्नमेंट है 400 रुपए पर बोरी, यानी 2040 उसकी कीमत थी बोरी की और आज वो 1665 रुपए की मिल रही है। पहली दफा गन्ने के काश्तकार को उसकी कीमत अदा की गई है, गंदुम के काश्तकार को उसकी कीमत अदा की गई है, पहली दफा अवाम को जो 300 हमारे यूनिट्स थे उनसे कम वाले जिनके बिजली के बिल आए हैं उनको रिलीफ दिया गया है। इसी तरह से हम हर मैयर उठा रहे हैं अपनी अवाम को रिलीफ देने के लिए। फिर इन्होंने कह दिया कि तेल की जो प्राइसेस कम हुई हैं, देखिए सबको पता है कि तेल हम इंपोर्ट करते हैं, एक प्रोसेस होता है, यानी हम अगर आज ऑर्डर प्लेस करते हैं वो ऑयल रिफाइनरी में रिफाइन होगा, शिप होगा, ऑफलोड होगा, यहां पर आएगा, उसका एक टाइम है। और ऑफ कोर्स अगर पहले हुकूमत ने, मतलब हमने, मैंने पहले भी आपको बताया कि 40% PMLN के दौर में उस पर टैक्स लगा था, हमारे इसमें 32% के उसमें है, ऑलरेडी हमने कम किया है, रिलीफ दिया है, हम अवाम को रिलीफ देने के लिए ही बैठे हुए हैं, हमने कोई टीटियां नहीं लगानी है, हमने कोई डेली अकाउंट्स नहीं करने, कोई फालूदे वाला या हमने कोई ऐसा काम नहीं करना, इसलिए मैं ये इंश्योर करती हूँ। अब आज जी ये जो शहबाज शरीफ साहब के ऊपर और नवाज शरीफ साहब के ऊपर है, देखिए हम कोई बीमारी पे बिल्कुल बीमार होंगे और हम सब दुआ करते हैं, हम कंसर्न है नवाज शरीफ साहब के लिए, मासूमाना सवाल है मेरे तो। देखिए तकरीबन 110 दिन से ज्यादा हो गए हैं, कोई इतना बीमार शख्स हो, गॉड फॉरबिड कोई भी हो, देखिए ये किसी की नवाज शरीफ साहब की पर्टिकुलरली बात नहीं करे, कोई भी हो तो अस्पताल तो जाता है, वो एडमिट तो होता है वहां पर, मतलब मुझे तो ये समझ में नहीं आती जाते ऐसी बीमारी है कि वो अस्पताल, देखें वो अस्पताल एडमिट क्यों नहीं होते, कभी हम सुनते हैं अगले हफ्ते इलाज होगा, कभी डॉक्टर छुट्टी पर चला जाता है, कभी वो कहते हैं कि मरियम बीबी नहीं आएंगी तो मैं ऑपरेशन नहीं कराऊंगा, मतलब ये कौन सा मरीज है जो इस तरह की डिमांड्स रखता है। और दूसरी बात, हुकूमत ने तो बड़ी वैलिड बात की थी, और क्या कहा था अदालत ने, अदालत ने कहा था कि आपने प्रॉपर जो भी आपकी रिपोर्ट्स होंगी वो आप जमा करा दें, तो उन्होंने तो जो मेडिकल बोर्ड ने उनकी रिपोर्ट्स एक दफ़ा आई वो
पूरी नहीं आई, दूसरी दफा आई, मतलब वहां पहले ये रसीदे हम मांगते थे तो ये कतरी खत हमें देते थे, अब हम रिपोर्ट्स इनसे मांगते हैं तो ये डॉक्टर लॉरेंस का हमें खत ला कर दे आलिया रिपोर्ट जमा हो रही है। गए थे प्लेटलेट्स के ऊपर आप शाइस्तापा, वो रिपोर्ट्स जो हैं वो सबको पता है कि वो इनकम्प्लीट हैं, ठीक है, उसमें प्लेटलेट्स की रिपोर्ट ही नहीं है, वो जो स्टॉक मार्केट की तरह ऊपर नीचे होते थे ना उनके प्लेटलेट्स, उसकी रिपोर्ट ही अभी तक जमा नहीं कराई है। फिर आ जाए शहबाज शरीफ साहब, देखे ना अब आपके अल्फाज पे मुझे इतराज है, आपके डॉक्टर्स ने वो दी थी रिपोर्ट। हाँ देखिए मैं तो कह नहीं रही ना, मैं तो कुछ नहीं कहा, मैंने तो कहा है कि ना वो अस्पताल जाते हैं, ना वो इलाज कराते हैं, ना वो प्लेटलेट्स की रिपोर्ट जमा कराते हैं। शहबाज शरीफ, मैंने तो कोई नहीं है मेरे पास, वो बिल्कुल बीमार है वो शहबाज शरीफ साहब आज जी ऑपोजिशन लीडर है, ऑपोजिशन लीडर देखे उन्होंने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की मेंबरशिप ली थी, लड़ झगड़ के ली थी, उन्होंने कहा जी असेंबली नहीं चलेगी, हम कोई कानून साजी नहीं होने देंगे, असूली बात नहीं करने देंगे, ऑपोजिशन लीडर। अब वो कहां पर है, ऑपोजिशन लीडर का जो रोल उन्होंने प्ले करना था उनकी जगह खाली है, वो आए आकर अपने, देखिए हम तो सिर्फ इतना कह रहे हैं, नहीं तो आप किसी और को दे दें, शाइस्ता साहिबा इतना अच्छा रिप्रेजेंट करती हैं और इतने अरसे से लॉयल हैं, इनको बना दें ऑपोजिशन लीडर, कोई तो रिप्रेजेंट करे ना आवाम को वहां पर, हम तो सिर्फ इतना चाहते हैं आवाम की नुमाइंदगी होनी चाहिए, इनकी तरह रोज हमारे कान खींचे कायदे आवाम को आलिया बीबी करें, हम तो सिर्फ कायदे आवाम को आलिया आलिया रिप्रेजेंट करें, कायदे ऐवान को कायदे आवाम को आलिया आलिया रिप्रेजेंट करें, 20 घंटे आवाम की खिदमत में लगे हुए हैं। देखिए वो हर लम्हा उन्होंने अपनी जिंदगी का, ना उन्होंने इतने अरसे में कोई छुट्टी की है, 18-18, 20-20 घंटे वो आवाम की खिदमत में लगे, वो इतना सपोर्ट जो हमारे लिए पिछले तोहफे छोड़ के गए, वो बेचारे आवाम के लिए खपरे वो काम कर ले। आलिया हमजा, जो कर रहा है इस मुल्क को कौम की खातिर कर रहा है, मेरी बात कर रहे हैं क्या फायदा पहुंच रहा है, 20 घंटे काम कर रहे हैं वो आवाम की खिदमत में लगे हुए हैं, ये वहां पर जाकर हवाखोरी करते हैं और बाय डिनर करते हैं, वो कुछ नहीं कर रहे। ठीक है ठीक है ठीक है, सब ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, फिर बातें हैं दोस्त मोहम्मद खोसा साहब की तरफ, उनकी भी राय शामिल करते हैं, छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक दोस्त मोहम्मद ख्वासा साहब, आलिया हमजा मलिक बड़ी रिस्पेक्टेबल हमारी गेस्ट हैं, वो कहती हैं कि जी इमरान खान 16 घंटे आवाम के लिए काम कर रहे हैं और आवाम की बेहतरी के लिए, और आप लोग कहते हैं कि 6 महीने में ये हुकूमत ख़त्म हो जाएगी और अगर मज़ीद चली तो मुल्क को ना तलाफी नुकसान पहुँचेगा, क्या कहते हैं सर? डॉक्टर साहब आप ही बादशाही करते हैं, हर चीज़ का आपको इल्म है, उसके बावजूद सवाल आप हमसे पूछते हैं। गुजारिश ये है कि जहाँ पे जमहूरियत की बात होती है या वज़ीर आज़म की या हिज़्बे इख्तलाफ के सरबराह की बात की गई यहाँ पे, तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की जमहूरी तारीख में सैयद यूसुफ रज़ा गैलानी साहब से ज़्यादा असम्बली में हाज़िरी किसी शायद वज़ीर आज़म की नहीं रही, और सिर्फ हाज़िरी नहीं रही, जो अपोजिशन की और हुकूमती अरकान के जो सवाल होते थे या उनके जो क्वेरीज होती थी उनका वो बराह रास्त जवाब भी दिया करते थे, और दीगर अमूर हुकूमत जो है वो भी वो चलाया करते थे। सबसे ज्यादा तनकीद मैंने भी और उस वक्त की अपोजिशन ने दीगरान ने भी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब पे ये की थी कि वो असेंबली को टाइम नहीं देते, असेंबली में आते नहीं है, अरकान के मसाइल, अरकान से मुराद ये है कि जो MLA है वो 5 लाख लोगों को अपने हलके के रिप्रेजेंट करता है, जो MPA है वो 2.5-3 लाख लोगों को अपने हलके के रिप्रेजेंट करता है, तो अवाम के मसाइल ही वहां पे नुमाइंदे जो हैं वो डिस्कस कर रहे होते हैं, उनको हाईलाइट कर रहे होते हैं, तो उनके जो मसाइल होते हैं उनको सुनने के लिए वहां पे मौजूद नहीं होते। इसी चीज के हवाले से मोहतरम जनाब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो हैं
वो तमाम अपोजिशन के अपने जो 4-4.5 साल का उनका एक कैंपेन पीरियड था उसके अंदर वो कहते थे कि जी इसको असेंबली में आना चाहिए, इसको वहां पे आके लोगों का जवाब देना चाहिए, वहां पे आके अपोजिशन के सवालों का जवाब देना चाहिए। अब कमोबेश 18-19 माह हो गए इस हुकूमत को आए हुए। मेरे ख्याल में आप मुझसे बेहतर शायद हैं इस चीज़ के कि खान साहब बहैसियत वजीर आजम कितनी दफ़ा ऐवान में आए और वहां पे आके अपोजिशन के सवालात सख्त या दीगर उनका कितनी हद तक उन्होंने जवाब दिया है, उनके वज़रा जो हैं वो किस हद तक नुमाइंदों को जो है वो मुतमाइन कर सकें और उनके वज़रा हुकूमत की कारकर्दगी को किस तरह से अवाम के सामने पेश कर सकते हैं, गुजारिश ये है। दूसरा पहलू आ जाता है सरबरा हिजब इख्तलाफ का। तो जहां पे आपने मियां नवाज शरीफ साहब के हवाले से बात की तो नवाज शरीफ साहब को ना आपने मुल्क से बाहर जाने की इजाजत दी ना मैंने मुल्क से बाहर जाने की इजाजत दी, इसी हुकूमत ने मुल्क से बाहर जाने की इजाजत दी। जिन वजूहात पे दी वो आपको भी पता है, वो मुझे भी पता है, शायद आप और मैं कैमरे के ऊपर उस चीज को डिस्कस ना कर सकें, लेकिन हुकूमत ने इजाजत दी उनको। शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ कई केसेस इन्होंने जो है वो लॉन्च कर दिए। नवाज शरीफ साहब को 4-4.5 साल का रखा कि जी ये चोर है, चोर है, चोर है, चोर है, चोर है, उनके सारे खानदान को चोर बना दिया। उस चोर को फिर रिलीफ किसने दिया? इसी हुकूमत ने दिया। शहबाज शरीफ साहब बहैसियत शहबाज शरीफ शायद मैं नहीं कह सकता लेकिन बहैसियत सरबराह हिजब इख्तलाफ के उनके ऊपर बहुत सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं और उनको इस मुल्क में होना चाहिए। अगर किसी को मैं समझता हूं कि मियां नवाज शरीफ के साथ एक आप कंपैशनेट व्यू अगर ले लें कि जी खानदान में से किसी को साथ होना चाहिए तो उनके दो साहिबजादे उनके साथ वहां पे हैं और जितने रिलेशन मेरी बड़ी बहन है शाइस्ता बीबी मेरे साथ इस चीज के ऊपर नाराज ना हो अगर तो ये भी जानती है और मैं भी जानता हूं, मैं भी इस जमात का अपने वालिद साहब के हवाले से बहुत अरसा इस जमात का हिस्सा रहा हूं, मैं भी जानता हूं कि इनके हालात कितने आपस में अच्छे और कितने बुरे रहे हैं। सो दैट्स अ सेपरेट इशू, लेट्स नॉट गो इनटू दैट डिटेल कि अच्छे हैं भाइयों के तालुकात, बुरे हैं भाइयों के तालुकात, घर के तालुकात कैसे हैं कैसे नहीं है, दैट्स अ सेपरेट इशू, वो उनके घरेलू मामला है, वी शुड नॉट गेट इनटू दैट, वो जाने उनके मामला जाने, लेकिन बहैसियत सरबरा हिजब इख्तलाफ के उनका पाकिस्तान में इन हालात में होना जरूरी है, उनको होना चाहिए। और जहां तक आपने बात की होना चाहिए मोहतरमा आलिया बी हुकूमती कारकर्दगी के हवाले से बात की डॉक्टर साहब, मैं सिर्फ एक इशू इसमें हाईलाइट करना चाहता हूं, खुदा का नाम लें, टाइम नहीं है सर, जल्दी से जल्दी, हम भी पाकिस्तानी हैं सबसे पहले, उसके बाद हमारी एफिलिएशन किसी ना किसी पोलिटिकल पार्टी के साथ है। लेट्स नॉट डिस्टॉर्ट फैक्ट्स एंड फिगर्स इन फ्रंट ऑफ द पब्लिक थ्रू द मीडिया, लोगों के सामने वो बात करें जो हकायक हैं ताकि आपके वजीर आजम की भी आंखें खुलें और उसके कान सुने कि मुल्क के साथ क्या हो रहा है और लोग किस हाल से गुजर रहे हैं। ठीक है, टाइम बिल्कुल खत्म हो गया, मेहमानों का बहुत शुक्रिया, डॉक्टर दानिश को याद दीजिए, अल्लाह हाफिज़।